एक छोटे से गांव में एक मुर्गा रहता था। चीकू चीकू को उड़ना बहुत पसंद था, पर सब कहते थे मुर्गा कभी नहीं उड़ता। एक दिन चीकू ने डिसाइड किया, मैं साबित करके दिखाऊंगा। सुबह सुबह उसने पेड़ पर चढ़कर जोर से पंख हिलाए और क्या किया, एक छोटी सी हवा आई और चीकू पेड़ से नीचे गिर गया। पर सब लोग हंसने के बजाय बोले, वाह चीकू, गिरते हुए भी तू उड़ने की कोशिश कर रहा था। उस दिन से चीकू गांव के बच्चों के हीरो बन गया। मोरल, कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती।